नमस्कार, तड़का टेस्ट में आपका स्वागत है। आज मैं आपको हॉट जिंजर लेमन सूप बनाना सिखाऊंगी जो जुखाम से बहुत ही राहत दिलाता है। तो आइए शुरू करते हैं। हॉट जिंजर लेमन सूप बनाने के लिए हमें चाहिए अदरक 50 ग्राम। इसको मैंने छीलकर मोटे मोटे टुकड़ों में काट लिया है। आधा कप पुदीना, इसे भी मैंने धोकर साफ कर लिया है। एक नींबू जिसका मैंने रस निकाल लिया है। नमक स्वाद अनुसार। 4 से 5 काली मिर्चें, 1 बड़ा चम्मच मक्खन, चुटकी भर हींग। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें हमने अदरक के टुकड़े, पुदीना डाल दिया है। अब हम इसमें नमक डालेंगे, साबुत काली मिर्चें और 1 कप पानी डालकर इसको पीस लेंगे। अदरक पुदीने का पेस्ट बन गया है। अब हम इसे एक छन्नी की सहायता से छान लेंगे। अब हम गैस पे एक सॉस पैन रखेंगे और उसमें मक्खन डाल देंगे। मक्खन डालने के साथ उसमें हींग डाल देंगे और अदरक पुदीने वाला मिश्रण डाल देंगे और साथ में ही इसमें 4 कप पानी डालकर मीडियम गैस पर 5 से 6 मिनट तक उबाल लेंगे। सूप में एक उबाल आ गया है। अब हम गैस धीमी कर देंगे और इसे 7 से 8 मिनट तक और पकाएंगे। सूप को पकते हुए 7 से 8 मिनट हो गए हैं। हमारा जिंजर लेमन सूप बनकर तैयार है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसमें नींबू का रस डाल देंगे। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में डालेंगे। हमारा हॉट जिंजर लेमन सूप बनकर तैयार है। आप इसे सर्व कीजिए। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। सब्सक्राइब करना ना भूलें।